morning, everyone. DAV Public School, Class 7, Chapter 1, English. Chapter 1 is Monkey Trouble by Ruskin Bond. किसने नरेट किया है? By Ruskin Bond के थ्रू इस स्टोरी को हम आज रीड करने वाले हैं. Okay? So let's start the video. First is pre-reading task. Number 1. Whenever we think of an animal or a bird, a particular quality comes to our mind. Pick up appropriate qualities from the box given and write the opposite the names of the animals, birds. जब भी हम किसी एनिमल्स या बर्ड्स के बारे में सोचते हैं तो हमारे माइंड में एक स्पेशल किसी की क्वालिटीज़ के बारे में आता है ना. लाइक क्या? फॉक्स क्या है? फॉक्स इज़ अ कनिंग एनिमल. बिल्कुल वैसे ही डव इज़ अ जेंटल एंड डॉग फेथफुल. फॉक्स इज़ कनिंग, पैरट इज़ टॉकेटिव एंड monkey is mischievous. Read the following story and enjoy the mischiefs of a troublesome monkey. Grandfather bought Tutu from a street entertainer for the sum of 10 rupees. दादाजी ने टूटू को एक स्ट्रीट एंटरटेनर से कितने रुपए में खरीदा? 10 रुपए में खरीदा था. The man had 3 monkeys. उस आदमी के पास पहले से 3 मंकी थे. टूटू वॉज द स्मॉलेस्ट बट द मोस्ट मिस्चीवियस. यानी टूटू क्या था? टूटू सबसे छोटा था लेकिन सबसे शरारती भी वह था. She was tied up most of the time. The little monkey looked so miserable with a collar and chain that grandfather decided it would be much happier in our home. Grandfather had a weakness for keeping unusual pets. It was the habit that I, at the age of 8 or 9, used to encourage. यानी वो जो फीमेल मंकी थी वह ज़्यादातर समय वह अपने गले में चेन के थ्रू वह काफ़ी सैड लग रही थी. तो दादाजी ने एक डिसीज़न लिया कि यह हमारे घर में बहुत ही खुश रहेगी. तो दादाजी को एक वीकनेस थी. क्या था? कि उन्हें पालतू यानी पेट्स एनिमल रखने की आदत थी. वह जिसे एटलीस्ट 8 या 9 इयर्स की एज से ही वो काफ़ी इनकरेज करते थे. Grandmother at first objected to having a monkeys in the house. You have enough pets as it is, she said, referring to grandfather's got several white mice and a small tortoise. दादी ने पहले तो घर में मंकी होने के लिए ऑब्जेक्ट किया कि घर पे आपने मंकी क्यों लाया है. वैसे भी आपके पास क्या पहले से ही पेट्स एनिमल है, लाइक गॉड्स वाइट जो है और एक छोटा सा स्मॉल टोटोइज भी है. ऐसा कहते हुए उन्होंने दादाजी से कहा. बट आई डोंट हैव एनी, आई सेड. यू आर वीक इनफ फॉर 2 monkeys. वन बॉय इन द हाउस इज ऑल आई कैन टेक. यानी लेकिन दादाजी ने कहा लेकिन मेरे पास तो कुछ भी नहीं है. मैंने कहा तुम 2 monkeys के लिए काफ़ी बुरी हो. घर में एक बॉय है जो तुम ही ले सकती हो. बट टूटू इज नॉट अ बॉय, सेड ग्रैंडफादर ट्रिम्फेंटली. दिस इज अ लिटिल गर्ल मंकी. लेकिन टूटू लड़का नहीं है, दादाजी ने विजयी भाव से कहा. यह एक छोटी लड़की बंदर है. ग्रैंडमदर गेव इन. She had always wanted a little girl in the house. She believed girls were less troublesome than boys. Tutu was to prove her wrong. She was a pretty little monkey. दादी ने हार मान ली और वह हमेशा से घर में एक छोटी लड़की चाहती थी. उनका मानना था कि लड़कियां लड़कों की तुलना में कम परेशान करने वाली होती है. टूटू को उसे अब यह गलत साबित करना था. वह एक सुंदर और छोटी और प्यारी सी बंदर थी. Her bright eyes sparkled with mischief beneath
deep set eyebrows, and her teeth, which were barely white, were often revealed in a green that frightened the wits out of Aunt Ruby, whose nerves had already suffered from the presence of grandfather's pet python in the house at Lucknow. But this was Dehra, my grandparents' house, and aunts and uncles had to put with our pets. फीमेल मंकी की आंखें चमत्कार और गहरी बोहो आईब्रो में सरारत चमक रही थी, और उसके जो टिप थे वो मोती के जैसे वाइट थे, और वो मुस्कुरा रही थी, जिससे आंट रूबी देखकर वह काफ़ी डर जाती थी, जिसकी न से पहले से ही उनके लखनऊ के घर में दादाजी ने एक पालतू यानी पेट पाइथन यानी एक अजगर को पाल रखा था। लेकिन देहरा था कि मेरे दादा दादी को घर घर में चाचा और चाची हमारे पेट्स एनिमल की देखभाल करनी पड़ती थी। One day, Aunt Ruby took us all by surprise. She announced that she had become engaged. We had always thought that Aunt Ruby would never marry. She had often said herself, but it appeared that the right man had now come along in the person of Rocky Fernandez, a school teacher from Goa. एक दिन आंट रूबी ने हम सभी को शॉक में डाल दिया। उन्होंने अनाउंस किया कि उसकी वो सगाई करने वाली है। हमने सोचा नहीं था कि आंट रूबी कभी भी शादी करेंगी। वह अक्सर कहती थी, लेकिन ऐसा लग रहा है कि वह गोवा के स्कूल के ही टीचर रॉकी फर्नांडिस को अब अपने लिए वह सही पर्सन आ चुका है। Rocky was a tall, farm-child, good-natured man who visited the house quite often and brought me chocolate and cashew nuts, of which he seemed to have an unlimited supply. He also taught me several marching songs. Naturally, I approved of Rocky, and Ruby won my admirations for having made such a wise choice. रॉकी एक लंबा, स्ट्रॉन्ग और अच्छे स्वभाव वाला पर्सन था, जो अक्सर हमारे घर आता था और मेरे लिए चॉकलेट और काजू लाता था, जिसे जिसे कि उसे असीमित आपूर्ति होती थी। उन्होंने मुझे कई मार्चिंग गाने भी सिखाए। स्वाभाविक रूप से मैंने रॉकी को मंजूरी दे दी थी। इतना बुद्धिमान भरा निर्णय लेने के लिए आंट रूबी ने मेरी प्रशंसा की। Not want me around, I decided that I had better follow at a discreet distance due to becoming aware that a mission of some importance was underway. Decided to follow me, but as I had no invited her along, she too decided to keep out of sight. मैं अपने आसपास नहीं चाहती थी कि मैंने यह फैसला किया था कि बेहतर होगा कि मैं एक विवेकपूर्ण दूरी से पीछा करूं। टूटू को जब पता चला कि कोई इम्पोर्टेंट मिशन चल रहा है तो उसने पीछा करने का फैसला किया, लेकिन मैंने उसे अपने साथ नहीं बुलाया था, इसीलिए उसने भी मेरी नज़रों से दूर होने का फैसला किया। Once in the crowded bazaar, I was able to get quite close to Aunt Ruby. Aunt Ruby and Rocky without being spotted. I wanted until they had settled down in the large jewelry shop before sauntering past and spotting them as through by accident. Aunt Ruby was not too pleased at seeing me, but Rocky waved and called out, "Come and join us. Help your aunt choose a beautiful ring." एक बार भीड़ बड़े बाजार में मैं बिना नज़र आए आंट रूबी और रॉकी के काफ़ी करीब पहुंच गया, लेकिन मैंने तब तक इंतज़ार किया कि जब तक वे एक बड़ी सी
ज्वेलरी शॉप की दुकान में गए ना हो, और उन्होंने अचानक से मुझे देख लिया। आंट रूबी मुझे देखकर कुछ ज़्यादा खुश तो नहीं हुई, लेकिन रॉकी ने हाथ हिलाकर मुझे बुलाया और कहा, आइए और हमारे साथ आ जाइए और अपनी आंट रूबी के लिए एक सुंदर सी रिंग चुनने में मदद करिए। The whole thing seemed to be a waste of good money, but I did not say so. Aunt Ruby was giving me one of her most unloving looks. मुझे यह पता था कि यह पूरी चीज़ अच्छी खासी पैसों की बर्बादी लग रही थी, लेकिन मैंने ऐसा नहीं कहा आंट रूबी से। वह मुझे अपनी नज़रों से लाइक अनलविंग लुक्स मुझे वह दे रही थी। While the jeweler and Aunt Ruby were sifting through the diamond rings, Tutu had slipped into the shop without being noticed by anyone but me. A little squall, a delight was the first sign she gave of her presence. Everyone looked up to see her trying on a pretty necklace. And what are those stones? I asked. They looked like pearls, said Rocky. They are pearls, said the shopkeeper, making a grab for them. It's that dreadful monkey, cried Aunt Ruby. I knew the boy would bring her here. The necklace was already adorning Tutu's neck. I thought she looked rather nice in. जबकि उस टाइम पे ज्वेलर एंड आंट रूबी हीरे की अंगूठियों को क्या छानबीन कर रहे थे कि विच वन इज़ गुड, वो चेक कर रहे थे। तो टूटू ने मेरे अलावा किसी और को भी नज़र आए बिना ही वो दुकान में घुस गया। खुशी से एक हल्की सी चीख उसकी प्रेजेंस का पहला सा संकेत दे रही थी। सभी ने उसे एक सुंदर हार पहनते हुए देखा और तभी मैंने पूछ लिया कि वे कौन से पत्थर हैं। वे मोती की तरह दिखते हैं, रॉकी ने कहा। वे मोती है, दुकानदार ने उन्हें पकड़ते हुए कहा। यह वही भयानक बंदर है, आंट रूबी ने जोर से चिल्लाया, और मुझे पता था कि यह बॉय इस लड़के ने ही इसे यहाँ लाया है। टूटू के गले में हार पहले से ही काफ़ी अच्छा लग रहा था। वह बैठा हुआ था और मुझे लगा कि वह अंदर से भी काफ़ी अच्छी लग रही थी, लेकिन उसने हमें प्रभाव की प्रशंसा करने का समय नहीं दिया और टूटू हमारी पहुंच से बाहर निकलकर रॉकी के पास से भी चकमका गया। मेरे पैरों के बीच से वह फिसल गया और भीड़ भरी सड़क पर चला गया टूटू, और मैं उसके पीछे भागा, उसे रुकने के लिए चिल्लाया, लेकिन वह सुन ही नहीं रही थी। Then, but she gave us no time to admire the effect springing out of our reach. Tutu dot around rocky splits between my legs and made for the crowded road. I ran after her, shouting to her to stop, but she was not listening. The jeweler left his shop and ran after us. So did Rocky, so did several bystanders who had seen the incident, and others who had no idea what is all about joined in the chase. As grandfather used to say, in a crowd everyone plays follow the leader even when they don't know who is leading. Not everyone knew that the leader was Tutu, only the front runners could see her. जौहरी यानी अपनी दुकान को छोड़कर वो भी पीछे भागने लगा। रॉकी ने भी ऐसा ही किया। इस घटना को देखने वाले जो भी दर्शक थे वो भी ऐसा ही कर रहे थे। अन्य जिन्हें पता भी नहीं था कि क्या हो रहा है ये सब, तो वो भी पीछा करने में शामिल हो गए। जैसा कि दादाजी कहा करते थे कि भीड़ में हर कोई लीडर बनना चाहता है, लेकिन भले ही उन्हें पता ना हो कि हमारा लीडर नेतृत्व करने वाला कौन है, लेकिन कोई भी यह नहीं जानता था कि नेतृत्व यानी लीडरशिप जो है वो टूटू कर रहा था। केवल आगे चलने वाले ही उसे देख सकते थे। She tried to make her escape speedier by leaping on the back of passing scooters. The scooter swerved into a fruit stall and came
to a standstill under a heap of bananas while the scooter found himself in the arms of an indignant fruit seller. Tutu peeled a banana and ate part of it before deciding to move on. उसने पास से ही गुजर रहे एक स्कूटर चालक की पीठ पर छलांग लगाकर तेजी से भागने की कोशिश की। स्कूटर एक फल की दुकान में जा घुस गया और केले के ढेर के नीचे रुक गया, जबकि स्कूटर चालक ने खुद को एक गुस्से से फल विक्रेता के गले में पाया और टूटू ने आगे बढ़ने से पहले एक केला छीला और उसका कुछ हिस्सा खाया। From an awakening, she made an emergency landing on a washerman's donkey. The donkey promptly panicked and rushed down the road while bundles of washing fell by the wayside. The washerman joined in the chase. Children on their way to school decided that here was something better to do than attend classes. With shouts of glee, they soon overtook their painting elders. वह एक धोबी के गधे पर अजीब तरीके से लैंडिंग कर बैठे। गधा तुरंत घबरा गया और सड़क से नीचे भाग गया, जबकि कपड़े धोने वाला यानी वॉशरमैन जो था वो बंडल सड़क के किनारे गिरे हुए धोबी भी पीछा करने में टूटू का शामिल हो गया। स्कूल जाते समय बच्चे भी पीछा करने लगे और वे जल्द ही हांफते हुए बड़ों से भी आगे निकल आए। Tutu finally left the bazaar and took a road leading in the direction of our house, but knowing that she would be caught and locked up once she got home, she decided to end the chase by ridding herself of the necklace. Deftly removing it from her neck, she flung it in the small canal that ran down the road. आखिरकार टूटू ने बाजार छोड़ दिया और हमारे घर की ओर जाने वाली सड़क ले ली, लेकिन यह जानते हुए कि घर पहुंचने पर उसे पकड़ लिया जाएगा और बंद कर दिया जाएगा। उसने हार से छुटकारा पाने का फैसला किया और उसने बड़ी ही चतुराई से हार को पानी टूटू ने अपनी गर्दन से हार को उतारकर उसने सड़क से नीचे बहने वाली छोटी सी नहर में फेंक दिया। The jeweler, with a cry of anguish, plunged into the canal. So did Rocky, so did I, so did several other people, both adults and children. It was to be a treasure hunt. ज्वेलर ने चिल्लाते हुए नहर में छलांग लगा दी। रॉकी ने भी ऐसा ही किया, मैंने भी ऐसा ही किया, अन्य लोगों तथा बड़े छोटों ने भी ऐसा ही किया। ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे खजाने की खोज हो रही थी। Some 20 minutes later, Rocky shouted, "I have found it, covered in mud, water lilies, ferns, and tadpoles." We emerged from the canal and Rocky presented the necklace to the relieved shopkeeper. Finally, the ring was bought, the engagement was announced, and a date was set for the wedding. 20 मिनट के बाद रॉकी चिल्लाया, "मुझे मिल गया!" कीचड़, वाटर लिली, फर्न और टेडपोल से ढके हुए हम नहर से बाहर निकले और रॉकी ने राहत महसूस करते हुए दुकानदार को हार पेश किया। आखिरकार अंगूठी खरीदी गई और सगाई की घोषणा की गई और शादी की तारीख भी तय की गई। A few days before the wedding, I found Tutu in the kitchen helping grandmother prepare the wedding cake. Tutu often helped with the cooking, and when grandmother was not looking, added herbs, spices, and other interesting items in the pots. I am not sure exactly what went into that wedding cake when grandmother was not looking, but I did spot the Tutu stirring in some red chili sauce, bitter gourd seeds, and generous helping of egg shells. It's true that some of the guests were not seen of several days after the wedding, but no one said anything against the cake.
Most people thought it had an interesting flavor. शादी से कुछ दिन पहले ही मैंने चूचू को किचन में दादी के साथ शादी का केक तैयार करने में मदद करते हुए पाया। टूटू अक्सर खाना बनाने में मदद करती थी और जब दादी नहीं देख रही होती तो बर्तनों में कुछ हर्ब्स, मसाले और अन्य दिलचस्प चीज़ें वह डाल दिया करती थी। मुझे यकीन नहीं था कि उस शादी के दिन शादी वाले केक में क्या डाला गया था जब दादी नहीं देख रही थी, लेकिन मैंने कुछ लाल मिर्च और चटनी, करेले के बीज और अंडे के छिलकों की भरपूर मदद को डालते हुए देखा था। यह सच है कि कुछ मेहमान शादी के बाद जो गेस्ट थे वो दिखाई नहीं दे, नज़र ही नहीं आए, लेकिन किसी ने भी केक के खिलाफ कुछ नहीं कहा। अधिकांश लोगों को लगा कि इसका स्वाद कुछ दिलचस्प है। तो गाइस, तो हमारी स्टोरी जो है वो कंप्लीट हो जाती है। अगर आपको अच्छा लगे, पसंद आया हो स्टोरी, तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।